भक्त जटायु भी भगवान की सेवा में कम नहीं है। वो मातेश्वरी सीता को इस दुराचारी रावण के हरण करते हुए देखकर रावण से सीता को छुड़ाने के लिए वो भी आकाश मार्ग से रावण के रथ की ओर आ रहा है। ये दृश्य आपको हमारे उड़ान कलाकारों के द्वारा दिखाया जाएगा। देखिए किस तरह हमारे उड़ान कलाकारों की अद्भुत पेशकश आपके सम्मुख एक नए अंदाज में दिखाई गई है। रावण सीता का हरण करके आकाश मार्ग से लंका की ओर जा रहा है और राम भक्त जटायु किस तरह आकाश मार्ग से रावण के चंगुल से मातेश्वरी सीता को छुड़ाने के लिए किस तरह रथ की ओर अग्रसर हो रहा है। आप देखिए आकाश मार्ग पर जटायु और रावण का भीषण संग्राम किस तरह जटायु रावण को युद्ध करते हुए मूर्छा में परिवर्तित करता है। ये दृश्य आपको हमारे आकाश मार्ग पर उड़ान कलाकारों के द्वारा दिखाया जा रहा है। देखिए किस तरह रथ पर रावण मातेश्वरी सीता का हरण करके ले जा रहा है और दूसरी ओर से जटायु राम काज के लिए मातेश्वरी को रावण के चंगुल से छुड़ाने के लिए रावण के रथ की ओर अग्रसर हो रहा है। ये दृश्य आपको इस रेलवे रामलीला रंगमंच पर हमारे उड़ान कलाकारों के द्वारा दिखाया जा रहा है। देखिए कितना अद्भुत दृश्य, शांति बनाए रखते हुए दृश्य देखिए और तालियां बजाकर हमारे कलाकारों की हौसला अफजाई करिए। देखिए कितना सुंदर दृश्य आपको संपूर्ण राजस्थान में कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि ये दृश्य आपको अपने भुलेया में देखने को मिल रहा है। देखिए समय समय रावण का रथ लंका की ओर जा रहा है और तेज गति से जटायु रावण के रथ की ओर आ रहा है। ये दृश्य आपको